इस बाइक का भी पिकअप पंक्चर बनाना है, दिखाएंगे आप लोग को कैसे इजी तरीका पंक्चर बनाने के लिए। इससे पहले टायर को होल करेंगे, जो भी इसमें कांटी उठी लगा रहता है उसे निकालेंगे। उसके बाद ये पंक्चर का पत्ता है, इसमें सोल्यूशन लगा के तो इसके अंदर ढुकाना है, इसके अंदर में। उसके बाद हो जाएगा, देखिएगा वीडियो में, ठीक है। थैंक यू। इतना लंबा गाड़ी 3 इंच udah kharasin lagi udah gaடிnya saya tuh dia pernah Buru dari Hasan Hardan, tidak tahu. Ya, berikan cap lo. Kecilan. Cap apa बढ़िया से? ऐसा बोल दे। मैं कैप क्या बना दूँ? आज दुकान चल ले। तो टाइम क्या करो अंदर? बन गया पंक्चर। बढ़िया।